सलाम अलैकुम। ये आज हमारा फर्स्ट व्लॉग है। आज हम अपने बाइक को मॉडिफाई कराने जा रहे हैं। इस पे एग्जॉस्ट लगाएंगे, यहाँ से बेंड और आगे यहाँ पे एससी प्रोजेक्ट का सौदा। मज़ा आ जाएगा जनाब। चल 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 गाड़ी स्टार्ट कर। ओह माय गॉड गाइस, पेट्रोल ही खत्म हो गया, बाइक बंद हो गया हमारा। अभी हम जा रहे हैं पहले पेट्रोल लगवाने, उसके बाद सौदा लगवाने जाएंगे। अब्दुल्ला आपसे कितनी मारी जा रही है पेट्रोल की पैसे? ओ यार पेट्रोल ही थोड़ी तो कैसे उतरना बात गाइस इसके पास पेट्रोल नहीं है और ये बाइक स्टार्ट करने पे लगा हुआ है। देख सकते हैं ऐसे काम। सबर मैं किक मारता हूँ एक, मुझे देख किधर गया किधर गया किधर गया, किक बाहर निकालना। क्या बात है सर, क्या बात है सर। हो गया स्टार्ट, हो गया स्टार्ट। चाचा जी केव कर ले। पेट्रोल तो बढ़वा लिया। सौदे वाली दुकान पे जाके आपको मिलते हैं। हाँ शॉप है ये, मदीना सिलेंसर वर्क्स। अच्छा चेक करें आप ज़रा। सौदे ही सौदे चेक करें। चलें जी, बाइक से हम उतर गए हैं। अच्छा गाइस, ये वाला एग्जॉस्ट है जो हम अभी लगवाने लगे हैं अपने 125 पे, एससी प्रोजेक्ट का मोटो जीपी एडिशन, ओनली फॉर रेसिंग। गाइस हमें बैंड नहीं इसका मिला, हमने बड़ा ढूंढा पर मिला ही नहीं। अब कहते हैं ना कुछ पाने के लिए कुछ होना पड़ता है, तो फिर ये वाला बैंड यहाँ से कटवा देंगे। इसका अपना लगा हुआ है ना जो सिलेंसर, ये वाला पिछला सौदा उतार देंगे। ये चक्कर ये ऐसे लगेगा ये। ओए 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 ओए, क्या बात। अच्छा मैं आपको चीज़ दिखाता हूँ, चेक करें सर। फॉर रेसिंग यूज ओनली। आए चेक करें, ये बगैर सिलेंसर के ना स्टार्ट करने वाला है। हाँ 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 आप कैसा फील कर रहे हैं एग्जॉस्ट लगवा के? बहुत अच्छा है यार, अच्छा फील कर रहे हैं? कौन मिल रहा है दिल में, सही बात है। दिल्ली सील खोल रहे हैं उसकी, सील नीचे नीचे सील खोल रहे हैं। अच्छा गाइस ये देखिए, मैं इसको अब्दुल्ला को कहता हूँ कि ये वाला सिस्टम जो है ना इसका, ये स्लिप ऑन एग्जॉस्ट लगवाए। ये कहता नहीं मैंने यहाँ पे वेल्ड करवाना है इसको ना। इसको मैं कह रहा हूँ नहीं यार वेल्ड ना करवाए, वेल्ड में ना फिर जो है ना जी स्लिप ऑन ही लगवाएंगे। लेकिन मैं क्यों अब्दुल्ला, आपका क्या दिल करता है? अब ये स्लिप ऑन एग्जॉस्ट लगवा रहा है, स्लिप ऑन सही है क्यों अब्दुल्ला? भाई ने कोई प्रोजेक्ट खोला बैठ यार, कौन सा क्या चीज़ बना रहे हैं मुझे भी दिखाओ। कैमरा बंद कर, क्या काट डालूंगा। कंसेप्ट अच्छा गाइस, ये हमारा जो बैंड था ना जो लगाना है इन्होंने, ये अभी बैंड कर रहे हैं। ओ सॉरी बैंड नहीं, बैंड कर रहे हैं पाइप को यहाँ पे लगाने के लिए। यहाँ पे लगेगा, आगे लगेगा ये एससी का सौदा, फिर काम हो जाएगा डना।
चेक करें सौदा। दानिश ये पकड़ो ना यार। गाइस ये चेक करें, अभी हमारा जो है ना एग्जॉस्ट, बस इस पर स्प्रिंग्स वगैरह लगा रहे हैं, इसके बाद लगा देंगे बाइक के साथ, फिट कर देंगे। बाकी पॉलिशिंग वाला काम हम जो है वो खुद कर लेंगे। हम दिन को आए थे, अभी हो गई है रात, तो काम काफ़ी था, छोटे मोटे काम निकलते निकलते काम बढ़ गया। बस ऐसे ही हो गया काम। अब्दुल्ला से थोड़ा रिव्यू लेते हैं कि कैसा इसको फील हो रहा है। अब्दुल्ला आप बताओ, आपको कैसा फील हो रहा है? पूजा बोलो, मुझे भी नहीं आ रही तुम्हारी बात। चल बात अब्दुल्ला ही शर्मा गए, चले बात। अच्छा गाइस जी, हमने फाइनल अपना होंडा तैयार करवा लिए। एससी का प्रोजेक्ट, वो एससी का प्रोजेक्ट बोल रहा हूँ, एससी प्रोजेक्ट का सौदा लगवा के बस अभी पॉलिशिंग वगैरह रह गई। अब्दुल्ला स्टार्ट करो बाइक, अभी आपको साउंड उसका चेक करवाते हैं। चेक करें, खुली जगह है, आप ज़रा इसको बंद कर दो। अच्छा गाइस, हम लोग करते हैं यहाँ पे अपना व्लॉग एंड, और आप लोग हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको इसका साउंड कैसा लगा है, और मिलते हैं हम आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए।